हेलो दोस्तों, अभी हाल ही में पाकिस्तान की एक ट्रेन ड्राइवर ने एक ऐसी हरकत कर दी है जिसके बारे में सुनकर आप अपनी हंसी को नहीं रोक पाएंगे। यही नहीं, अभी और सुनिए। तो दोस्तों, लाहौर से कराची जाने वाली ट्रेन के ट्रेन ड्राइवर ने रेलवे स्टेशन आने से पहले ही ट्रेन को एक बाजार के पास रोक दिया। अब इसके कारण के बारे में भी जान लीजिए, क्योंकि ट्रेन ड्राइवर को अपने घर पर दही ले जाना था। यही कारण है कि उसने ट्रेन को रेलवे स्टेशन आने से पहले ही एक बाजार के पास रोक दिया। अब इस घटना के इंटरनेट पर वायरल होने के बाद पाकिस्तान की सरकार ने इस ट्रेन के दोनों ट्रेन ड्राइवरों को उनके पद से हटा दिया है। तो दोस्तों, कैसी लगी जानकारी और पाकिस्तान के इन ट्रेन ड्राइवरों की मूर्खता के बारे में आपका क्या कहना है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में।